हेलो व्यूअर्स। मैं हूं शेख और आप देख रहे हैं हमारा टेक्निकल चैनल। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रेफ्रिजरेटर के बारे में सीखने वाले हैं। आज हमें एक कंप्लेंट मिला है, हमारा जो फ्रीज़र है वो कूलिंग कर रहा है और नीचे का जो कंपार्टमेंट है वो कूलिंग नहीं हो रहा है। इट मीन्स हमारा जो डिफ्रॉस्ट सिस्टम है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। डिफ्रॉस्ट सिस्टम में जो होता है हीटर हीटर काम नहीं कर रहा है। हमारा जो बायोमेटल राइट के करो। थ्रू उसे सप्लाई मिलता है। हमारा जो टाइमर है वो फॉल्टी हो सकता है, पीसीबी फॉल्टी हो सकता है। इसे हमें सबसे पहले टेस्ट करना चाहिए, हीटर चेक करना है और बायोमेटल फ्यूज सेंसर टेस्ट करना है मल्टीमीटर यूज करके। हमें इसमें फॉल्ट मिला है, हमारा थर्मल फ्यूज डिफेक्टिव। ये हमारा सेफ्टी डिवाइस है। 100 डिग्री जो टेम्परेचर है इसके ऊपर जब इसमें टेम्परेचर ओवर हो जाता है ये फ्यूज डिस्कनेक्ट हो जाता है अंदर से। ऐसे वक्त में हम हमारा जो हीटर है ऑन नहीं होएगा, डिस्प्ले सिस्टम फेल हो जाएगा। ठीक है, ये हमारे सभी टाइप के रेफ्रिजरेटर में कॉमन फॉल्ट है। ओके दोस्तों, हमारा जो वीडियो लाइक